એવી કલા કલાકૃતિઓ અને શિલ્પો તૈયાર કરવા માટે પ્રોત્સાહિત કરે છે સુરત મનપા કમિશનર અગ્રવાલે આ ફેસ્ટિવલનું કર્યું હતું ત્યારબાદ પ્લાઝા ખાતે સર્વમ પટેલ દ્વારા સેન્સ ઓફ શીર્ષક હેઠળ મંત્રમુગ્ધ કરનારો લાઈવ સેન્ટ આર્ટ શો યોજાયો હતો આ ફેસ્ટિવલ ખાતે બસ્સોથી વધુ આર્ટ ઇન્સ્ટોલેશન શિલ્પો ચિત્રો અને ફોટોગ્રાફ્સ દર્શાવવામાં આવ્યા હતા આ ઇન્સ્ટોલેશન જીજી સ્કૂલ ઓફ આર્ટ્સ

आगामी एक महीना सुधी बी आर सूरत इंस्टोलेशन फाइन आर्ट फोटोग्राफी प्रदर्शन नमस्ते मेरा नाम है सुमी गुप्ता और मैं डुमस आर्ट प्रोजेक्ट की क्यूरेटर हूँ ये डुमस आर्ट प्रोजेक्ट का दसवा साल है और मुझे बहुत खुशी हो रही है यहाँ पे ये फेस्टिवल की उद्घाटन में आ, पार्टिसिपेट करना और आ, आज का ये फेस्टिवल बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि 10 साल हो गए हमें ये करते करते और आ, सूरत के लोगों को बहुत पसंद है ये फेस्टिवल और इस दफ़े बड़े सारे नए इंस्टीट्यूशन हमारे साथ जुड़े हैं जैसे कि जे जे स्कूल ऑफ आर्ट मुंबई की बहुत जानी मानी आर्ट इंस्टीट्यूट है उसके छात्रों ने बहुत इंस्टॉलेशंस बनाए हैं और आ, आ, सूरत के जो स्कूल इन यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्होंने भाग ले लिया है और सो ये बहुत अच्छा इन्होंने डिस्प्ले करा है पेंटिंग्स का इंस्टॉलेशंस का फोटोग्राफी का वो है आ, गुजरात इन फोकस हम एक फ़ोटोग्राफी कंपटीशन रन करते हैं उसमें हमें इस दफ़ा पंद्रह सौ एंट्रीज आए थे उसमें से हमने करीब साठ एंट्रीज चुने हैं जो हमने यहाँ पर डिस्प्ले किए हैं तो आ, और एक पूरी आर्ट गैलरी बनाई है सेकंड फ्लोर पर वहाँ आप देखेंगे कि बहुत आ, पेंटिंग्स हैं आ, अलग अलग स्कूल्स अलग अलग कॉलेजेस के छात्रों की पेंटिंग्स हैं इस दफ़ा क्योंकि दस साल हुए हमने एक आर्ट मेंटरशिप प्रोग्राम शुरू करा है जहाँ हर फेस्टिवल से आ, हम लोग जो जिन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है उन छात्रों को लेते हैं और उनको एक मेंटरशिप पैनल के साथ मैच करते हैं जो बड़े बड़े आर्टिस्ट और सीनियर लोग हैं अपने फील्ड में जैसे आर्ट क्यूरेटर आर्टिस्ट कोई इंडिया में हैं एक है जो ब्रिटिश आर्टिस्ट हैं जो लंदन में रहते हैं वो सब इन स्टूडेंट्स को गाइडेंस देंगे कि आगे कैसे बढ़ें जब ये लोग अपना कॉलेज ख़त्म करेंगे और इस साल हमारी कोई इंटरनेशनल कोलेबोरेशन uh, भी हैं एक तो यूनेस्को के साथ हमारी एक फोटो एग्जिबिशन जो यहाँ गैलरी में है और uh,